At the beginning, he spent a lot of time crying, but he had to admit that it was his own fault. At the beginning, शुरुआत में. He spent, उसने spent means खर्च करना, उसने खर्च किया a lot of time, बहुत सारा समय. Crying means चिल्लाने में. शुरुआत में उसने अपना बहुत सारा समय चिल्लाने में spent means खर्च किया. But he had to admit that it was his own fault. What means किंतु he had to admit means स्वीकार किया. that कि it was his own fault, ये उसकी स्वयं की गलती है, ये उसकी खुद की गलती है, ये उसकी लेजीनेस के कारण हुआ है, ये उसने स्वीकार किया, उसको अपनी गलती का रियलाइज हुआ. He knew he could do things well when he put his mind to it, so putting his laziness aside, he began to prepare for the winter. He knew, वह जानती थी, he could do things, वह बहुत कुछ कर सकती है, वह जानती थी कि वो सब कुछ कर सकती है. well means अच्छे से. when जब he put his mind to it, जब उसने अपने माइंड में ये सब विचार किया, उसने सोचा कि ये बहुत कुछ कर सकती है, तो so putting means रखना, his laziness aside, उसने अपनी लेजीनेस को aside means एक साइड अलग रखा, और he began to prepare for the winter. he begin means चालू किया, to prepare means तैयारी, for the winter, उसने अपनी लेजीनेस को एक साइड रख के विंटर की तैयारियां शुरू की. अकेले ही उसने ये सब करना स्टार्ट किया. फर्स्ट, सबसे पहले ही स्पेंट, उसने खर्च किए डेज दिन लुकिंग फॉर मीन्स ढूंढने में, तलाश करने में. द प्लेस मीन्स स्थान या जगह. उसने कुछ दिन एक अच्छी सी प्लेस ढूंढने में खर्च किए. दैट वॉज बेस्ट प्रोटेक्टेड फ्रॉम द कोल्ड, जो कि उसकी कोल्ड मीन्स सर्दी से, ठंडी से सुरक्षा करेगी. He found a place between some rocks and there he made a new nest, well built with branches, stone and leaves. He found means पाया, a place, एक place means स्थान या जगह, उसको एक जगह मिल गई. between means के बीच में, some rocks means चट्टानें, बड़ी बड़ी चट्टानें होती ना पत्थरों के बीच में, रॉक्स, तो उसको एक जगह मिल गई. बिटवीन सम रॉक्स एंड देयर ही मेड आ न्यू नेक्स्ट, और वहाँ पे उसने मेड मीन्स बनाया, आ न्यू नेक्स्ट, उसने अपना एक घोंसला बनाया. वेल बिल्ड विथ ब्रांचेस, स्टोन्स एंड लीव्स. ब्रांच मीन्स शाखाएं, झाड़ियाँ, पेड़ों की झाड़ियाँ होती ना उससे. स्टोन मीन्स पत्थर से, एंड लीव्स लीव्स मीन्स पत्तियों से उसने अपना एक घोंसला तैयार किया. देन मीन्स तब. ही वर्कड टायरलेसली टू फिल द नेक्स्ट विथ फ्रूट्स एंड बेरीज. देन तब ही वर्कड टायरलेसली, ही वर्कड मीन्स काम किया, टायरलेसली मीन्स बिना थके हुए, उसने बिना थके हुए बहुत हार्ड वर्क किया. टू फिल मीन्स भरने के लिए. द नेस्ट विथ फ्रूट्स एंड बेरीज, उसने अपना घोंसला विथ फ्रूट्स मीन्स फलों से, एंड बेरीज से भरने के लिए उसने बहुत मेहनत की और अपने घोंसले को फिल किया. इनफ टू लास्ट द होल विंटर. इनफ मीन्स पर्याप्त, टू लास्ट द होल विंटर, पूरे विंटर के लिए उसने पर्याप्त भोजन, फूड कलेक्शन किया, जिसमें वो जो भोजन उसको पूरे विंटर के लिए हो जाए, उसने इतना कलेक्शन किया. फाइनली ही टक a little pool in the cave so he would have enough water.
फाइनली मीन्स अंततः, ही डग मीन्स खोदा या खोदना, अ लिटिल पूल मीन्स तालाब, उसने एक छोटा सा तालाब खोदा, इन द केव गुफा में, सो ही वुड हैव इनफ वाटर, इनफ मीन्स पर्याप्त वाटर, ताकि उसको पर्याप्त पानी मिल सके, तो उसने वहाँ पे वाटर एंड फूड का कलेक्शन किया। होल विंटर, पूरे विंटर के लिए उसने ये सब कलेक्ट करके रख लिया। When he saw that his new home was perfectly prepared, he began to train himself on how to get on very little food and water, so that he would be able to endure the worst snowstorm. उसने वाटर कलेक्ट किया और व्हेन ही सा, जब उसने ये सब देखा, व्हेन ही सा, जब उसने देखा, दैट कि हिज न्यू होम वॉज परफेक्टली प्रिपेयर्ड, उसका न्यू होम, उसका नया घर है, वॉज परफेक्टली, अच्छे से प्रिपेयर्ड मीन्स तैयार हो गया है। जब उसने ये सब पूरी तैयारी कंप्लीट कर ली, उसके बाद ही बिगिन, उसने चालू किया, उसने स्टार्ट किया टू ट्रेंड हिमसेल्फ, उसने अपने आप को ट्रेंड किया। क्या ट्रेंड किया? उसने अपने आप को ट्रेंड किया ऑन हाउ टू गेट मीन्स कैसे, ऑन वेरी लिटिल फूड, वह थोड़े से खाने, थोड़े से फूड में वह कैसे जीवित रह पाएगी, एंड वाटर, थोड़े से पानी में, सो दैट ताकि ही वुड बी एबल मीन्स वो योग्य हो जाएगी, टू एंड्योर मीन्स सहन करना, द ब्रोस्ट स्नो स्टॉर्म मीन्स आंधी तूफान की, एंड although many would not have believed it, all these preparations meant that the little bird did survive through the winter. And although means हालांकि, many would not have believed, many means बहुत, उसके बहुत से फ्रेंडों ने would not have believed means विश्वास किया, उसके बहुत से फ्रेंडों ने उस पर विश्वास नहीं किया। All these preparations meant that the little bird did survive through the winter, कि ये सब पूरी प्रिपरेशंस meant means मतलब that, जो कि the little bird, ये सारी प्रिपरेशंस जो कि the little bird ने की हैं, सर्वाइव मीन्स जीवित रहना, ये सब करके वो जीवित रह सकती है, थ्रू द विंटर, थ्रू मीन्स में से, द विंटर मीन्स ठंडी के मौसम में, वो ये सारी प्रिपरेशंस ये लिटिल लेजी बर्ड ने की है, ये सब उनके फ्रेंडों को ये विश्वास नहीं हुआ, क्योंकि वो लिटिल लेजी बर्ड बहुत लेजी है, इतनी आलसी है कि वो ये सब कर ही नहीं सकती, ये उनके फ्रेंडों को विश्वास नहीं हुआ। ऑफ कोर्स ही served greatly, and not a day of that winter went by without him regretting having been such a lazy little bird. Of course means बेशक, he served greatly, he means वह little lazy birds, served means बहुत सहन किया है, ग्रेटली मीन्स बहुत कुछ उसको प्रॉब्लम आई है जो उसने एडजस्ट किया है उन प्रॉब्लम में, और वो एडजस्ट करके जीवित रही है। एंड नॉट अ डे, और एक भी दिन, ऑफ दैट विंटर, विंटर का एक भी दिन ऐसा नहीं गया, वेंट मीन्स गया, वाई विदाउट हिम, रिग्रेटिंग मीन्स पछताना, दुखी होना, कि वह पछताई ना हो, उसको दुख ना हुआ हो, एक भी दिन ऐसा नहीं गया। हैविंग बीन सच आ लेजी लिटिल बर्ड, विंटर का एक भी दिन ऐसा नहीं गया कि वो लिटिल लेजी बर्ड अपने लेजीनेस पर पछताई ना हो या फिर दुखी ना हुई हो। ओके बच्चों, व्हेन द स्प्रिंग फाइनली अराइव्ड आया, व्हेन जब द स्प्रिंग फाइनली अराइव्ड मीन्स आया, एंड हिज ओल्ड फ्रेंड्स रिटर्न फ्रॉम देयर वोएज, they were all filled with joy and surprise at seeing that the little bird was still alive.
जब स्प्रिंग का सीजन आया और उसके सारे ओल्ड पुराने फ्रेंड्स रिटर्न मीन्स लौट कर आए वापस फ्रॉम देयर वोएज, फ्रॉम मीन्स से, देयर वोएज अपनी यात्रा करके वो सब उसके फ्रेंड्स वापस आए। दे वर ऑल फिल्ड मीन्स भरना, विथ जॉय एंड सरप्राइज, वो उसके सारे फ्रेंड्स दे वर ऑल फिल्ड विथ जॉय एंड सरप्राइज, वे सभी उस लिटिल लेजी वर्ड्स को देखकर, एट सीइंग देखकर, दैट द लिटिल वर्ड वॉज स्टिल अलाइव, अलाइव मीन्स जीवित रहना, वो सब उस लिटिल लेजी वर्ड्स को देखकर खुश हो गए और सरप्राइज मीन्स आश्चर्यचकित हो गए कि ये अकेले ही पूरे विंटर जीवित रही। उसके सारे फ्रेंड्स सरप्राइज्ड मीन्स आश्चर्यचकित हुए लिटिल लेजी वर्ड्स को देखकर। दे कुड हार्डली बिलीव दैट सच अ लेजी वर्ड हैड मैनेज्ड टू बिल्ड सच अ वंडरफुल नेस्ट। दे कुड हार्डली बिलीव, उनको विश्वास नहीं हुआ, दैट सच अ लेजी वर्ड, कि वो लेजी आलसी वर्ड हैड मैनेज्ड, उसने मैनेज किया ये सब, टू बिल्ड बनाया, सच वंडरफुल नेक्स्ट, उसने इतना अद्भुत, नेक्स्ट मीन्स घोंसला बनाया। एंड व्हेन दे रियलाइज्ड दैट नॉट इवन अ बिट ऑफ लेजीनेस रिमेंड इन हिज लिटिल बॉडी, उसके सारे फ्रेंड्स उसको देखकर बहुत खुश हुए कि ये लिटिल लेजी वर्ड्स अभी तक जीवित है। और जब उन्होंने इट्स लिटिल लेजी वर्ड्स को देखा कि इसने अकेले ही ये सब मैनेज किया है, तो उनको फिर रियलाइज़ हुआ दैट कि नॉट इवन अ बिट ऑफ लेजीनेस, उसको रियलाइज़ हुआ कि ये लिटिल लेजी वर्ड्स लेजीनेस नहीं है। रिमेंड इन हिज लिटिल बॉडी, ये लेजीनेस नहीं है, ये बनी हुई थी इन हिज लिटिल बॉडी। एंड दैट ही हैड टर्न इनटू द मोस्ट हार्ड वर्किंग वर्ड, उन्होंने सोचा कि ये लिटिल लेजी वर्ड नहीं है, ये हार्ड वर्किंग वर्ड है, ये बहुत काम करती है। ऑफ द फ्लॉक मीन्स होता है झुंड, बर्डों का जो झुंड होता है, चिड़ियों का, पक्षी का जो झुंड होता है, उनको हम फ्लॉक बोलते हैं। तो सारे बर्ड्स थे, उन्होंने उसे अपनी हार्ड वर्किंग बर्ड्स में शामिल किया, अपने झुंड में शामिल किया। एवरीवन एग्रीड दैट ही शुड बी पुट इन चार्ज ऑफ ऑर्गेनाइजिंग द ग्रेट जर्नी नेक्स्ट ईयर। एवरीवन हर कोई एग्रीड मीन्स सहमत हुआ, दैट ही शुड बी पुट उसे रखना चाहिए, पुट मीन्स रखना चाहिए, इन चार्ज में ऑफ ऑर्गेनाइजिंग आयोजित होने वाली द ग्रेट जर्नी नेक्स्ट ईयर की जर्नी में हम उसे इंचार्ज बनाएंगे। सारे बर्ड्स ने मिलकर डिसाइड किया कि नेक्स्ट ईयर जो जर्नी होगी उसमें हम उस लिटिल लेजी बर्ड्स को इंचार्ज बनाएंगे, क्योंकि अब वो लेजी बर्ड्स नहीं हार्ड वर्किंग बर्ड बन गई है। फिर क्या होता है, व्हेन दैट टाइम केम एवरीवन वाज सो वेल डन एंड सो वेल प्रिपेयर्ड दैट दे even had time left to invent an early morning wake up song, so that from that day onwards no little bird, however lazy, would have to spend the winter alone again. When जब that the time came, जब नेक्स्ट ईयर हो गया, टाइम आया, ग्रेट जर्नी का टाइम आया, एवरीथिंग सब कुछ, वॉज सो वेल डन सब कुछ टाइम से कंप्लीट हो गया, सारी वर्ड्स ने मिलके सब प्रिपरेशंस कर ली थी, एंड सो वेल प्रिपेयर्ड और सब तैयारियां हो गई थी कंप्लीट, दैट दे इवन हैड टाइम लेफ्ट टू इन्वेंट एन अर्ली मॉर्निंग वेकअप सॉन्ग। टाइम से पहले सारी तैयारियां हो गई थी, उन वर्ड्स के पास फिर थोड़ा सा टाइम बचा था, तो सारी वर्ड्स ने मिलकर एक मॉर्निंग वेकअप सॉन्ग तैयार किया।
सो दैट ताकि फ्रॉम दैट डे ऑनवर्ड्स नो लिटिल वर्ड, ताकि सुबह सुबह जब ये मॉर्निंग वेकअप सॉन्ग वो सब मिलकर गाएंगी तो कोई भी सोया हुआ न रह जाए। हाउएवर लेजी वुड हैव टू स्पेंड द विंटर अलोंग अगेन, ताकि फिर से कोई लेजी बनकर सोया हुआ ना रह जाए और हैव स्पेंड अकेले उसको टाइम स्पेंड ना करना हो, द विंटर अलोंग अगेन फिर से अकेले ही उसको विंटर का टाइम स्पेंड ना करना पड़े। इसलिए सारी वर्ड्स ने मिलकर ये मॉर्निंग वेकअप सॉन्ग भी तैयार कर लिया। ओके बच्चों।